जय हिंद साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबों का बड़ा इंडिया यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यदि किसी व्यक्ति को बार बार छींक आने की समस्या होती है, छींक को कंट्रोल करने के लिए और छींक आने की समस्या को हमेशा के लिए खत्म करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, छींक क्यों आता है, इन सभी बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए आज हम तैयार हैं। ये समस्या किसी भी उम्र के लोगों में हो सकती है। इस समस्या से निपटने के लिए कुछ उपाय हम बता रहे हैं। इन 5 उपायों में से किसी भी उपाय को आप अपनाकर छींक आने की समस्या से तुरंत निजात पा सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति को बार बार छींक आता है, इसका अर्थ है कि उस व्यक्ति को किसी न किसी चीज से एलर्जी है। हो सकता है उस व्यक्ति को पानी से एलर्जी हो सकता है धूल से एलर्जी हो सकता है हवा से एलर्जी हो, या हो सकता है वो जिस स्थान पे रहता है उस स्थान से एलर्जी हो। तो ऐसे कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए? जब आपको छींक आए तो सबसे पहले नंबर पर आपको क्या करना चाहिए? गर्म पानी, यानी बार बार छींक आने पर गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालकर नाक को धोना चाहिए। इससे आपको तुरंत राहत मिलेगी। दूसरा और बेहतरीन उपाय है अदरक। अदरक की चाय पीने से भी बार बार छींक आने की समस्या में काफी फायदा मिलता है। इसके अलावा अदरक के टुकड़े को कुछ समय के लिए मुंह में रख सकते हैं या उसे मुंह में लेकर चूसते रहें। ऐसा करने से भी आपको छींक नहीं आएगी। तीसरा और बेहतरीन उपाय है शहद और लहसुन। शहद और लहसुन का सेवन बार बार छींक आने की समस्या को दूर करता है। हर रोज 1 चम्मच शहद और लहसुन का रस पिएं। इससे भी आपके छींक में काफी राहत मिलेगी। मसालों में ब्लैक पेपर, कुकिंग सीड्स और टर्मरिक पाउडर शामिल होते हैं। इन मसालों को अपने भोजन में शामिल करें। और 5वां और सबसे बेहतरीन फायदा है गाय का देसी घी। यदि आप बार बार छींक आने की समस्या से परेशान होते हैं तो रात्रि में सोने से पहले गाय के घी को गर्म करके अपने नाकों पे डाल दें। ऐसा करने से आपको छींक आने की समस्या कुछ ही दिनों में समाप्त हो जाएगी और जड़ से समाप्त हो जाएगी और छींक आने की समस्या से आप निजात पा जाएंगे। परहेज के रूप में आपको ज्यादा तीखा, ज्यादा मीठा, खट्टा या फिर ठंडा गर्म भोजन से आपको बचना चाहिए। कोशिश करें कि हमेशा मास्क का प्रयोग करें। प्यारे साथियों, इस चैनल पर दी गई जानकारी आपके ज्ञान को बढ़ाने के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। साथ ही यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल घंटी को अवश्य दबा दें। साथ ही अपना परामर्श हम तक पहुंचाने के लिए कमेंट करें, लाइक करके हमारा मनोबल बढ़ाएं और अपने दोस्तों तक शेयर अवश्य करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए दिल की गहराई से आपका बहुत बहुत धन्यवाद।